can hear you being quiet, Mom. I hope I didn't ice your game, man. No one my age says those words in that order. It's just hard to see my little man not being my little boy all the time. For years, I've been taking care of this little boy, making sure he is loved. And what I worry about most is they won't look out for you like us. We are supposed to be the good guys. The spot. It's not funny. Don't do that. Miles! Wanna get out of here? Oh! Gwen? So wait a minute. There's an elite crew with all the best spider people in it? Who's the new guy? This is unbelievable. This is the lobby. Wherever you go from here, you have to promise to take care of that little boy for me. I promise. What's a guy gotta do to join this spider team? You can never be part of this. Don't even get me started on Doctor Strange and the little nerd back on Earth 199999. Come on, go easy on the kid. He had a terrible teacher. Peter! Miles! Mayday! You have a baby? I have a baby. Look, Miles, being Spider-Man is a sacrifice. You have a choice between saving one person and saving every world. Send me home. I can't do that. I can do both! Spider-Man always... Not always. Can't stop me now! You can't run forever, kid! I can't lose one more friend. Raquel, this isn't what we talked about! I have no idea what you're doing! Everyone keeps telling me how my story is supposed to go. Nah. I'm gonna do my own thing. It's me, Varli Aronik, the second most underrated YouTuber of India. Welcome back to another video. आज हम फिर से कर रहे हैं movie review. तो बहुत लोग कह रहे थे कि this is the peak of fiction. तो इसलिए I have decided to review Spider-Man Across the Spider-Verse. ये मैंने थोड़ी देर पहले देखी and these are my thoughts on it. तो I would like to start off with opening phrase. This is one of the realest things I've ever seen. एंड मैं रियलिस्टिक भी कह सकता था, बट रियलिस्टिक इज़ अ टोटली डिफरेंट वर्ड. रियलिस्टिक होता है जो हमारी वर्ल्ड को एडियर करे. रियल होता है समथिंग दैट्स रियल. देर इज़ अ डिफरेंस बिटवीन बींग अ रियलिस्टिक गाय एंड बींग अ रियल वन. मैं ये मूवी के ओरिजिनल कास्ट के बारे में बात करता हूँ. एंड आई मस्ट से दिस मूवी हैज़ वन ऑफ द बेस्ट ग्रुप्स ऑफ कैरेक्टर्स आई कैन एवर इमेजिन. तो हमारा जो माइल्स मोरेल्स है, ही इज़ वन ऑफ द बेस्ट कैरेक्टर्स इन द मूवी. एंड दैट्स नॉट रियली अ बिग अचीवमेंट सिंस एवरीवन गेट्स इन द लिस्ट, बट स्टिल I must say that उसका जो characterization है, it's on point. And इसका reason ये है, अगर आप पहली movie में भी observe करोगे जो Netflix पे available है, कि he seems like a real person. वो अपने uncle के पास जाता है, उससे बात करता है, फिर अपने पापा से उसका झगड़ा होता है. You can really see that Miles Morales, he is this one guy in the first movie. And वही charm को इन लोगों ने दूसरी movie में continue किया successfully. And that's a very rare thing. हमारा जो माइल्स मोरेल्स बंदा था, यू कैन सी द सॉफ्ट साइड ऑफ हिम, यू कैन सी द ह्यूमन साइड ऑफ हिम थ्रू आउट द मूवी. एंड इट्स नॉट लाइक इट्स ड्रैग्ड आउट और ये ज्यादा इमोशनल करने की कोशिश. इट्स परफेक्टली रीजनेबल एट एवरी सिंगल टाइम. मतलब वो कभी अपने पेरेंट्स, फॉर एग्जाम्पल इसकी जो मॉम है, तो वो कभी मॉम से बात कर रहा होगा, तो देर इज अ ह्यूज चांस कि 90% टाइम उसकी माँ उसे डांट रही है कि तूने पढ़ाई में कुछ क्यों नहीं किया. बट 10% ऑफ द टाइम कभी वो कहती है कि तेरे को लाइफ में जो करना है वो कर, कुछ नहीं होता, डोंट वरी. दे आर नॉट दीज ग्रम्पी पीपल जो पूरा दिन गुस्सा रहते हैं. दे आर पीपल हु आर कंसर्न. मेरा बच्चा जो कुछ भी कर रहा है, आई होप ही इज ओके, आई होप ही इज सेफ. दे हैव शोन द वल्नरेबल साइड ऑफ बींग अ पेरेंट. एंड साथ में इन्होंने माइल्स मोरेल्स की लाइफ को बहुत ब्यूटीफुली डिपिक्ट किया है. एंड उसके ग्वेन के साथ जितने भी सीन्स होते हैं, आई रियली लव दो सीन्स. मेरे को स्पाइडरमैन को देखे अपनी ग्वेन स्टेसी की याद आ गई. बट चलो, इट वॉज अ कैनन इवेंट. मस्ट से ग्वेन स्टेसी इज अ रियली फ्लैश्ड आउट कैरेक्टर. एंड आई एम ग्लैड उसको जितना कुछ भी वो डिजर्व करती उतना स्क्रीन टाइम मिला. बिकॉज वो और स्पाइडरमैन का जो बॉन्डिंग है, इट्स ऑन ए वेरी, यू कैन से, बेसिक लेवल. देखो यार, लाइफ में वी आर नॉट ऑलवेज सराउंडेड बाई पीपल. कभी कभी तो हमको लगता ही है कि देयर थिंग्स जिसके बारे में वी आर द ओनली वंस हु नो, एंड वी आर द ओनली वंस जिनको पता है क्या करना है, कैसे करना है. तो वी कांट रियली टॉक टू अदर पीपल. ऐसी सिचुएशंस कभी कभी अराइज हो जाती हैं.
एंड ये सिचुएशन को स्पाइडरमैन से अच्छा कौन जानता होगा, बिकॉज वो किसी को भी बताएगा ही विल गेट इन ट्रबल, बट व्हेन ही फाइंड्स ग्वेन उसकी वो लोनलीनेस खत्म हो जाती है. एंड ऐसा नहीं है बिकॉज इनमें प्यार है या भी किस करेंगे वैसा कुछ नहीं. वाओ क्या लड़का है, वेरी हैंडसम. It genuinely seems like two people caring for each other and not in a romantic way. They are just talking, bros being bros, even though ek ladki hai still. Punk Spider-Man, I don't know usko kya kehte hain, but cool guy. बच्ची को सल्यूट भी करता है बट शी गोज टू अ वेरी इंपॉर्टेंट प्लेस एंड वो बच्ची वहां पे पॉटी करने वाली होती है तो उस बच्ची को सल्यूट कर देगी. यस कर दे, शो दीज पीपल यू डोंट फॉलो द रूल्स, ही इज दैट काइंड ऑफ अ गाय. अगला आता है हमारे पास द वन एंड ओनली द हैंडसम मैन, जिसको देख के लड़कियां कहती है ओ माई गॉड. एक स्पाइडर जिसका वेब हर लड़की को चाहिए, वी हैव स्पाइडरमैन 2099 मिगवेल ओहारा. And disclaimer guys, this fan art over here is not adult in any way. This is simply a funny joke and used for comedic purpose. Uski backstory is pretty reasonable. And my problem with Miguel Ugarte is that whenever we see him, he's strong, he's fast, he's probably the strongest Spider-Man variant there is currently introduced. Mere ko aisa lagta hai, he is probably the strongest. Agar tum 1v1 combat rakhoge, to probably he will win against almost anyone. So he's that kind of a guy. Lekin the thing is that we see why he became like that. We see why he became the grumpy, angry guy who he really is. He realized after a certain point that you can't have it all. इससे ज़्यादा मैं नहीं बताना चाहता. But the problem with Miguel is he's a broken man. Broken men can reminisce the past, but they cannot shape the future. माइल्स मोरायल्स जैसा बंदा ही इज बॉर्न टू शेप द फ्यूचर बिकॉज ही इज अ ड्रीमर. तो अगर माइल्स मोरायल्स कोई एक्शन लेगा तो लोग कहेंगे इट विल डिसरप्ट दिस, इट विल डिसरप्ट दैट, बट आई थिंक इफ माइल्स मोरायल्स डज समथिंग मे बी इट विल चेंज थिंग्स, मे बी इट विल हैव अ इम्पैक्ट. या ही विल नॉट डू हिज जॉब प्रॉपरली, ही विल स्लिप अप एवरी सिंगल टाइम, वो गलतियाँ करेगा, वो मार खाएगा, पिट जाएगा, उसके कपड़े फट जाएंगे, बट एट द एंड ऑफ द डे ही ऑलवेज कम्स बैक विद अ ड्रीम, ही ऑलवेज कम्स बैक विद समथिंग ही वॉन्ट्स टू डू. नाउ आई विल टॉक अबाउट द स्टोरी लाइन. एंड ये मूवी लीरा द सोलमेट जैसी बहुत है, बिकॉज पहले तो वो अगले डायमेंशन में ट्रैवल होता है एंड दूसरा बिकॉज मूवी स्टार्ट होगी पता चले जब दर्शक आएंगे तो फिल्म स्टार्ट हो गए तो उनको समझ में आएगा कि स्टार्ट हो रहा है, अंत कैसे होगा उनको पता ही नहीं चलेगा. इट रियली फील्स लाइक रियल लाइफ में ये सब हुआ है. दिस इज द फर्स्ट मूवी जिसको देखने के बाद अगर तुम्हारी मेमोरी में है तो यू विल गेट कंफ्यूज्ड कि ये रियल लाइफ में हुआ था या मैंने कहीं पे तो देखा था, बिकॉज थिंग्स का जो ऑर्डर है एंड द वे दे फ्लो इट फील्स वेरी नेचुरल. एंड उस पर आई वॉन्ट टू से अ वेरी गुड जॉब टू जिस किसी ने भी स्क्रीन पे वगैरह लिखा. एंड वॉइस एक्टिंग जैसी चीज़ों के साथ क्या है ना, इट्स अगर वो परफेक्ट होता है तो तुम्हें नोटिस नहीं होता, अगर वो बुरा होगा तो नोटिस होगा कि कितना बुरा है. तो वॉइस एक्टर्स आर hugely like not appreciated and stuff. So I would like to say a huge thank you to all the voice actors because aap logon ki awaaz se hamare ke actors zinda hote hain. So thank you to each and everyone, especially the Gwen. So yes, overall I would say it was a fire movie and jis hisab se kaha ja raha hai that it's a good movie, I can tell you it is. Wo jhoot nahi keh rahe, it is a damn good movie. And I would say agar tumhare paas time nahi hai to bhi thoda nikal lo and free dekho. बिकॉज आई कैन गारंटी यू अगर तुम्हें स्पाइडरमैन पसंद है एंड अगर तुम्हें ओवरऑल अच्छी कैरेक्टर डेवलपमेंट और एक ऐसी स्टोरी पसंद है जो तुम्हें समझ में आएगी तो दिस मूवी इज डेफिनेटली मेड फॉर यू. मूवी को अगर रेटिंग दूंगा तो मैं दूंगा इसको 5 stars out of 5 stars. दैट्स ऑल फॉर द वीडियो. लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, पसंद नहीं आया तो भी कर देना, वरना नहीं तो मैं आपकी ग्वेन चुरा लूंगा. बाय.